अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ है। आज आप सीखेंगे ये फ़ैन के बेरिंग को चेंज करेंगे और नए फ़ैन को फिट करेंगे। चलें स्टार्ट करते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ घंटी के आइकन को भी क्लिक कर दें, क्योंकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुँचता। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें बेरिंग ला रहे हैं, इसे आस्ते आस्ते थोड़ा सा ये देखिए बेरिंग बैठ चुका है। अब इस टापे में हम सारे बेरिंग फिट करेंगे। इस मोटर में पहले ये लगाएंगे ऊपर वाला टापा। देखिए मोटर फिट हो रही है। ये फिट हो चुकी है। एक टापे को फिट कर दिया, पीछे हमने ये लगा दिया कवर। अब दूसरा फिट टापा फिट करेंगे। इसे थोड़ी की मदद से ये देखिए फिट हो चुका है। इसमें ये पेस्ट लगा रहे हैं हम। दूसरा तीसरा लगाएंगे।